खातून हजरात, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे एक दरख्वास्त करूंगा कि आप कमेंट्स ज़रूर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। आपका एक कमेंट्स जो है हमें सराहता है और हमें तकवियत बख्शता है कि हम ट्रांसमिशन को मज़ीद बेहतर बनाएंगे। आप सवाल ज़रूर किया करें। बढ़ते हैं पहले सेगमेंट की तरफ। जिस तरह से रोज़ तिलावत कलाम पाक से हमारा प्रोग्राम शुरू होता है, अलामा साहब एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं, हाफिज़ मुबशिर साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं, हाफिज़ अहसन साहब आपको भी खुश आमदीद कहते हैं कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और बरकत रमज़ान का हिस्सा बने। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम से शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। फरिश्ते कह रहे हैं ये परवरदिगार से, फरिश्ते कह रहे हैं ये परवरदिगार से, सूरज शिकस्त खा रहा है रोज़ेदार से। ख़वातीन हज़रात, जिस तरह से गर्मी की शिद्दत है और रोज़ेदार इस गर्मी में भी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए रोज़े रखते हैं, अल्लाह ताला इससे इस कदर खुश होता है कि वो अपने बंदों को किस कदर इनामात से नवाजेगा। ख़वातीन हज़रात, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत हासिल करेंगे। शाहज़ेब भाई बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे सेट पर तशरीफ़ लाए, बरकत रमज़ान के ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज आप हमें क्या सुनाएंगे? नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मस्जिद नबवी बता कुछ समा कैसा प्यारा होगा, मस्जिद नबवी ये तो बता कुछ समा कैसा प्यारा होगा, सहन में सहाब का हलका होगा। तूने अपने दरवाजे पर वो बच्चे भी देखे होंगे, तूने जिन बच्चों ने प्यार में अक्सर आपका दामन चूमा होगा, जिन बच्चों ने प्यार में अक्सर आपका दामन चूमा होगा,
مسجد نبوي یہ تو بتا سما وہ کیسا پیارا ہوگا صحن میں آقا بیٹھے ہوں گے گرد صحاب کا حلقہ ہوگا حجر رسول صدیق پر بھی فاروق بھی عثمان و علی بھی قرب رسول میں صدیق پر بھی فاروق بھی عثمان و علی بھی سارے صحابہ تارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا سارے صحابہ تارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا کچھ سما وہ کیسا پیارا ہوگا مسجد نبوی یہ تو بتا سما وہ کیسا ہوگا سارے صحابہ تارے ہوں گے بیچ میں چاند چمکتا ہوگا سبحان اللہ شازیب بھائی بہت شکریہ آپ تشریف لائے آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا بہت بہت شکریہ ہم آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں خواتین حضرات آپ کی محبت اور پیار ہی کی وجہ سے جو ہے ہم مزید اپنی ٹرانسمیشن کو بہتر سے بہتر بنائیں گے وقت ہوا ہے بریک کا بریک پر چلتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے خواتین حضرات برکت رمضان میں بریک کے بعد آپ کو پھر ایک بار خوش آمدید کہتا ہوں بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف سوال و جواب سے پہلے جو ہے ہمارا جو واقعہ بیان کریں گے علامہ صاحب ان کی طرف جائیں گے آج ہمارا ٹاپک جو ہے صبر صبر کے متعلق علامہ صاحب غزوہ احد کے موقع پر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صبر کیسا تھا تھوڑا وضاحت کر دیجئے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کریم میں صبر کی تلقین کی گئی ہے اور اس کے متعلق کئی احادیث بھی وارد ہوئی ہیں قرآن کریم میں آیا کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اے ایمان والو صبر اختیار کرو غزوہ احد کے موقع پر صحابہ کرام کے صبر کا یہ حال تھا کہ غزوہ احد کے موقع پر ایک صحابیہ کا والد شہید ہوا اس کے بعد اس کا بھائی بھی شہید ہوا اس کا بیٹا بھی شہید ہو گیا تو کسی نے افواہ یہ پھیلائی کہ نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے تو صحابیہ نے یہ کہا کہ نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہے وہ اپنے بھائی اور والد اور بیٹوں کو بھول گئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احوال معلوم کرنے کے لیے نکل کھڑی ہوئی تو یہ غزوہ احد کے موقع پر صحابہ کے صبر کا یہ حال تھا سبحان اللہ خواتین حضرات صحابہ کی شان اور صبر کے بارے میں آپ نے سنا خواتین حضرات اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں اگلا سیگمنٹ ہمارا سوال و جواب کا ہے ایک بار پھر آپ سے گزارش کروں گا
कि आप कमेंट ज़रूर किया करें, हम आपके सवालों के तमाम जवाबात बिलखसूस ज़रूर देंगे और आपका नाम भी मेंशन करेंगे। कर सब पहला सवाल है, भूल कर खा पी लिया और फिर रोज़ा तोड़ दिया तो क्या हुक्म है? अगर किसी ने भूल कर खा पी लिया कोई चीज़, अगर उसको याद नहीं रहा तो उसका रोज़ा बाकी रहेगा, और अगर उसने खा पी लिया इसके बाद उसको याद आया कि मेरा रोज़ा था, फिर वो जानबूझकर खा पी लेता है तो उसका रोज़ा टूट जाएगा। अलामा साहब अगला सवाल, रोज़ेदार को खाते पीते वक्त याद दिलाना चाहिए या नहीं? अगर कोई शख्स रोज़े की हालत में खा पी रहा है और दूसरे शख्स को मालूम है कि इसका रोज़ा है, तो उसको याद दहानी करा सकता है कि भाई तेरा रोज़ा है तो खाना पीना उसके लिए ममनू है, तो उसको याद दहानी कराना सही है उसके लिए। अच्छा, इसी में एक और सवाल यही पैदा होता है कि बाज़ लोगों का रोज़ा नहीं होता और वो खा पी रहे होते हैं रोज़ेदार के सामने जी, तो अक्सर लोग ऐसा लाइल्मी की वजह से कर जाते हैं कि खाते हुए रोज़ेदार को ये कहते हैं आपका रोज़ा है, तो ये कहना कैसा है? जी, अगर रोज़ेदार के सामने अगर वो खा पी रहा है तो रोज़ेदारों के सामने खाना पीना मकरूह काम है, क्योंकि रोज़ेदार जब देखेगा कि कोई शख्स खा पी रहा है सामने, तो यकीनन उसके दिल में भी आएगा, जिसकी वजह से उसका रोज़ा मकरूह होने का खदशा है। अच्छा, इसी में अभी पब्लिक के सवाल की तरफ बढ़ते हैं, जो पब्लिक की तरफ से जो हमें सवाल किए जाते हैं, गुसल फ़र्ज़ होते हुए ना नहाए तो क्या हुक्म है? मतलब रोज़े की हालत में गुसल फ़र्ज़ था और रोज़ा रख लिया और नहाए नहीं, सारा दिन अफ्तार का, हत्ता कि अफ्तार का वक्त भी हो गया, तो इसके बारे में क्या हुक्म है? अगर किसी शख्स पर गुसल वाजिब था तो गुसल वाजिब होते हुए अगर उसने रोज़े की नियत की है, रोज़ा रखा, तो उसका रोज़ा तो सही हो जाएगा, लेकिन गुसल ना करने की वजह से इफ्तार तक उसकी नमाज़ें जाती रहेंगी और नमाज ना पढ़ने की वजह से वो गुनाहगार होगा, तो ये मकरूह काम है, हराम काम है नमाज छोड़ना, तो लिहाजा रोज़ा तो उसका ठीक हो जाएगा लेकिन उसकी नमाज़ें जाने की वजह से वो गुनाहगार होगा। अच्छा, अगला सवाल ही पब्लिक की तरफ से है, उल्टी आने से रोज़ा जाता रहेगा? अगर किसी को ऐसे ही कह आ गई है, यानी अगर उसने जानबूझकर कह नहीं की, उल्टी नहीं की, ऐसे उसको उल्टी आ गई है, तो उसका रोज़ा बाकी रहेगा, अगर बशर्त ये कि मुंह भर के ना हो, अगर मुंह भर के आ गई है और जानबूझ के उसने अगर उल्टी की है तो उसका रोज़ा टूट जाएगा। नहीं, बाज़ दफ़ा तबीयत ख़राब होने की वजह से, जिस तरीके से मौसम है, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, तो कोई शख्स अगर काम की गर्ज से बाहर गया है तो उसे उल्टी हो गई है, मतलब मुंह भर के ही उल्टी आ गई है और उसने खुद नहीं की, तो इसके बारे में क्या हुक्म है? अगर मुंह भर कर के आ गई है तो उसका रोज़ा टूट जाएगा। ठीक, अच्छा, अगला सवाल ये भी पब्लिक की तरफ से है, कुछ लोग समझते हैं थूक और बलगम आने से रोज़ा टूट जाता है या मुंह में इनहेल कर लेता है बंदा, निकल जाता है थूक को, तो उसके बारे में क्या होगा? थूक निकलने से रोज़ा तो नहीं टूटेगा, अलबत्ता थूक और बलगम निकलने से रोज़ा मकरूह होगा। ठीक है, ख़वातीन हज़रात, ये हमारा सेगमेंट इख्तिताम को पहुंचता है, बढ़ते हैं हम हमारे अगले सेगमेंट में। आपसे एक बार फिर इल्तमास है कि आप कमेंट ज़रूर किया करें हमारे इस सेगमेंट में, हम आपके सवालों के जवाब बिलखसूस ज़रूर देंगे आपका नाम मेंशन करके। ख़वातीन हज़रात, बच्चों के लिए एक सेगमेंट करने जा रहे हैं, एक नया सेगमेंट है बच्चों के हवाले से, अगर आपका कोई क्यूट और प्यारा सा बच्चा है तो उसकी शॉर्ट क्लिप बनाएं और स्क्रीन पर नज़र आने वाले नंबर पर व्हाट्सएप करें, हम आपके बच्चे का शॉर्ट क्लिप जो है अपने सेगमेंट पे लगाएंगे। 30 से एक मिनट का सेगमेंट होना चाहिए, उसमें बच्चा कोई नेकी की बात कर सकता है, कुछ इस्लामी कॉल बोल सकता है या फिर नात वगैरह पढ़ सकता है। क्लिप भेजने के लिए स्क्रीन पर नज़र आने वाले नंबर पर अपने बच्चे का शॉर्ट क्लिप व्हाट्सएप करें ताकि हम अगले सेगमेंट में आपके बच्चे का क्लिप लगा सकें। ख़वातीन हज़रात, आखिरी सेगमेंट नेकी की बात की तरफ बढ़ते हैं, रात में सहरी तक खाने पीने की इजाज़त। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत सरमा इब्न कैस एक मज़दूर आदमी थे, एक दिन रोज़े की हालत में दिन भर काम किया, शाम को घर आए, बीवी से खाना मांगा, बीवी रफ़ीका हयात वफ़ा वो शार बीवी खाना पकाने में मशगूल हो गई। सरमा इब्न कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लेट गए, थके तो थे ही, आंख लग गई,
जब बीवी ने खाना तैयार करके उन्हें बेदार किया, जगाया, तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना खाने से इनकार कर दिया, क्योंकि अब खाना हराम हो चुका था। और इसी हालत में दूसरा रोज़ा रख लिया, जिससे नहायत ही कमज़ोर हो गए और दोपहर को गशी आ गई। उस वक्त कुरान करीम की ये आयत मुकद्दसा नाजिल हुई और सहरी तक खाने पीने की इजाज़त मिल गई। सूरह बकरा की आयत है, और खाओ और पियो यहाँ तक के जाहिर हो जाए तुम्हारे लिए सफ़ेदी का दौर, स्याही के डोरे से पू फट कर। ख़वातीन हज़रात, नेकी की बात कल यहीं से जारी रखेंगे। वक्त हुआ इख्तिताम का, मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स ज़रूर किया करें और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अल्लाह निगबान। जिसके लिए महफिल कौन सजी है, फिर तो से भरी जिसके वसीले से बनी है। वो हाशमी मक्की मदनी युल्लारबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है। वो जिसके लिए महफिल कौन सजी है, फिर तो से भरी जिसके वसीले से बनी है। वो हाशमी मक्की मदनी युल्लारबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा